अस्सलामुअलैकुम दोस्तों। अक्सर लोगों की मुर्गियां जो होती हैं बीमार हो जाती हैं, उनके पोटे के अंदर पानी भर जाता है। पोटा बंद होने का तो इलाज हर कोई बता देता है, लेकिन पोटे में अगर पानी भर जाए तो उसका इलाज जो है वो भी बड़ा आसान है। अगर मुर्गी बिल्कुल इस तरह ये देख रहे हैं, ये इस मुर्गी ने लूज़ मोशन किया है बिल्कुल पानी की तरह, और इसका जो पोटा है वो भी बिल्कुल इस टाइम पानी से फुल भरा हुआ है। तो इसका इलाज बहुत आसान है। तो दोस्तों, इसके लिए आपके पास एक सिरिंज का होना, पानी और फ्लैजल। फ्लैजल जो आम इंसानों के अंदर यूज़ होने वाली दवाई है। तो दोस्तों, इनकी 2 गोलियां जो हैं उसे पीस कर तो उसका पेस्ट बना के और आप 2 सीसी जो है सिरिंज के अंदर डाल के मुर्गी को सुबह और शाम 2 टाइम पिलाएंगे तो इंशाल्लाह ताला आपकी मुर्गी जो है वो 1 दिन के अंदर सेट हो जाएगी। हमने फ्लैजल की गोलियों को पीसकर उसे पानी में हल करके और ये पेस्ट इसका बना लिया है, और इसका हमने जो है इस टाइम एक सिरिंज जो है 2.5 सीसी की जो है वो भर ली है। तो दूसरी डोज़ जो है हम रात को इसको देंगे तो इंशाल्लाह ताला ये 2 खुराकों के अंदर हमारी जो मुर्गी है बिल्कुल अल्लाह के फ़ज़ल से ठीक हो जाएगी। हमने इसको फ्लैजल पिला दी है तो इंशाल्लाह ताला हमारा जो बर्ड्स है ये शाम तक जो है इंशाल्लाह ताला इसकी लूज़ मोशन जो है वो भी ख़त्म हो जाएंगे, और इसका जो पोटा पानी से भरा हुआ है वो भी इंशाल्लाह ताला बिल्कुल साफ़ हो जाएगा। और दोस्तों, आपका जो बर्ड ऐसे बीमार हो जाए तो आपने उसे दूसरे परिंदों से अलहदा कर देना है और उसे अलहदा रखना है, और पानी बिल्कुल नहीं देना उसको, पानी से बिल्कुल दूर रखना है और अलहदा से इसको एक जगह पे छोड़ना है।